अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको बताएंगे कि मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ कम क्यों आती है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जो भी हमारी नई वीडियो आए वो आप तक बआसानी पहुँच सके। चलते हैं वीडियो की तरफ। आज हमारे पास मौजूद है जी वीवो Y20 मोबाइल। इसके कॉल वाले स्पीकर की आवाज़ बहुत कम आती है। ये आप देख सकते हैं, इसके स्पीकर के अंदर डस्ट है। ये आप देख सकते हैं, डस्ट मिट्टी इसके अंदर नज़र आ रही है आपको। ये आप देख सकते हैं। हम अब इसकी सफाई करेंगे। आपने एक ब्रश लेना है और सीटीसी या आपके पास सीटीसी के साथ साफ़ करना है आपने। ये आप देख सकते हैं डस्ट कितनी है स्पीकर के अंदर। अब हम इसे साफ़ करेंगे। ये आप देख सकते हैं जी, अच्छी तरह आपने इसे साफ़ करना है। ये आप देख सकते हैं। अच्छी तरह साफ़ करेंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा स्पीकर साफ़ हो रहा है। कुछ पॉइंट के अंदर अभी मिट्टी है। अच्छी तरह सफाई हो जाएगी इसकी। फिर आप कॉल करके चेक करें, इसकी आवाज़ बेस्ट हो जाएगी पहले जैसे न्यू मोबाइल आपने लिया था। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वस्सलाम।